बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम दोस्तों। सर्दियों के मौसम में नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, नाक का बहना वगैरह और दीगर इस तरह के मसाइल कोई नई बात नहीं। इस तरह की बीमारियां छोटे बच्चों पर बहुत जल्दी असर अंदाज होती हैं। आज हम आपको 5 ऐसी चीज़ें बता रहे हैं जिनके इस्तेमाल से आप ये घर में बैठे अपने बच्चों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम से निजात दे सकते हैं। ये अशिया आपके घर में मौजूद होती हैं, आपके किचन में मौजूद होती हैं। इन चीज़ों को इस्तेमाल करने से आपको कभी किसी डॉक्टर की ज़रूरत नहीं पड़ती। आप घर में बैठे ही अपने बच्चे की इन घरेलू टोटकों से इलाज कर सकती हैं। दोस्तों, सबसे पहले शहद तो वैसे ही शिफा का खजाना है। ये खांसी से बच्चों को बचाता है। अगर आप रोज़ाना सुबह शाम अपने बच्चे को हल्का सा शहद चटा देते हैं तो उससे वो हर किस्म की बीमारियों से महफूज रहता है। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि शहद में हर किस्म की बीमारी से शिफा है। सुभान अल्लाह। शहद मज़ीद इस्तेमाल करने का आपको तरीका बताते हैं। 1 चाय का चम्मच लीमू का जूस और 2 चाय के चम्मच शहद लेकर आपस में मिक्स कर दें और इसको बच्चे को दिन में 2 बार इस्तेमाल लाजमी करवाएं। सुबह और शाम को करवाएंगे तो ज़्यादा बेहतर है। और शहद को नीम गर्म दूध में भी मिलाकर दिया जा सकता है। 1 गिलास नीम गर्म दूध लेकर हस्बे जायका शहद लें और बच्चों को दें। इससे आपका बच्चा तवाना रहेगा, उसमें कुदरती मताफियत आएगी बीमारियों से मुकाबला करने की, और बच्चा हमेशा सेहतमंद और तरोताज़ा रहेगा। शहद में दोस्तों हर बीमारी से शिफा है, इसलिए इसको हमने अपने घर में लाजमी रखना चाहिए। एक ज़रूरी बात जो आप सबको नोट करनी चाहिए वो ये है कि 1 साल से छोटे बच्चे को शहद बिल्कुल ना दें, और अगर देना भी है तो अपनी उंगलियों के पोर पे लगाकर जस्ट उसको हल्का सा चटवा दें। नंबर 2 पर लीमू खुश्क खांसी और गले की सोजिश में बहुत ही मुफीद है। इसके अंदर पाए जाने वाला विटामिन सी बच्चों के अंदर कुदरती मुताफियत को बढ़ाता है और नज़ला, ज़ुकाम और खांसी जैसी बीमारियों से हिफाजत करता है। 4 लीमू लें, इनका रस निकालें, रस और छिलके को एक बर्तन में डाल लें। 1 खाने का चम्मच अदरक भी लेकर इसी बर्तन में डाल लें। अब इस बर्तन में उबलता हुआ पानी डालें, यहाँ तक कि सारी चीज़ें पानी में भीग जाएं और उबलते हुए पानी में मिक्स हो जाएं। उसके बाद दोस्तों बर्तन को ढककर 10 मिनट तक पड़ा रहने दें और उसके बाद छलनी से छानकर एक बर्तन में डाल लें। अब इस महलूल में बराबर मिकदार में नीम गर्म पानी शामिल करके इसको पलटाकर रख लें। साथ में हस्बे जायका शहद भी मिला लें ताकि जायका अच्छी तरह हो जाए। एक दिन में 2 से 3 मरतबा बच्चे को पीने के लिए ये मशरूब लाजमी दें। अगर आपने ये मशरूब 1 साल से कम बच्चे को देना है तो शहद की जगह चीनी इस्तेमाल करें, लेकिन चूंकि शहद में हर बीमारी से शिफा है तो इसके लिए शहद के 1 या 2 ड्रॉप उस मशरूब में शामिल कर लें ताकि बच्चे को शहद से हर बीमारी से शिफा मिल जाए। सूप चिकन का सूप भी 1 साल से बड़े बच्चों में खांसी और नज़ले के लिए बहुत मुफीद है। ये खांसी से निजात देता है और सर्दी के असरात को कम करने या ख़त्म करने में बहुत मदद देता है। दोस्तों, सूप तो सर्दियों में हमें अपनी डाइट में लाजमी शामिल कर लेना चाहिए क्योंकि ये ग़िज़ायात से भरपूर भी होता है।
دوستو ضروری نہیں ہے کہ سوپ کو آپ بازار سے ہی لیں، آپ اس کو گھر میں بھی تیار کر سکتے ہیں، بلکہ گھر میں بنا ہوا سوپ زیادہ غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے۔ سوپ گھر میں خود اس طرح سے بنایا جا سکتا ہے کہ چکن کے ساتھ ساتھ سبزیاں بھی شامل کر کے سوپ کو مزید فائدہ مند بنایا جا سکتا ہے۔ گاجر، پالک، چکندر شامل کر سکتے ہیں، اس میں 2 سے 3 مرتبہ سوپ بچوں کو پینے کے لیے دیں۔ بچے سوپ کو پسند بھی کرتے ہیں اور یہ غذائیت سے بھرپور ہوتا ہے جو ان میں طاقت بھی دیتا ہے اور ان کو ہمیشہ تر و تازہ رکھنے میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ کینو وٹامن سی سے بھرپور ہوتے ہیں۔ وٹامن سی نزلہ زکام کا باعث بننے والے جراثیم کو ختم کرتا ہے۔ یہ جسم کے اندر قوت مدافعت کو بھی بڑھاتا ہے۔ کینو کا استعمال بہت ہی آسان ہے۔ یہ کینو سردیوں میں بہت آسانی سے ہر جگہ دستیاب ہوتے ہیں۔ بڑے اور بچوں کی پسندیدہ غذا ہے۔ بچوں کو کینو کا جوس بھی بہت زیادہ پسند ہوتا ہے۔ کینو سردیوں میں بہت آسانی سے دستیاب ہوتے ہیں۔ ڈھیر سارے کینو لے کر آئیں اور جوس بنا کر روزانہ 2 گلاس بچے کو پینے کے لیے دیں۔ زیادہ چھوٹا بچہ ہو تو جوس میں برابر مقدار میں نیم گرم پانی بھی شامل کر لیں۔ اگر کینو کھا سکتا ہو تو کھانے کے لیے بھی بچوں کو کینو لازمی دیں۔ سیب کا سرکہ دوستو ہمارے کچن میں ہر وقت موجود ہوتا ہے۔ سیب کا سرکہ بچوں میں بخار کے لیے بہت مفید ہے۔ اگر آپ کو بچے کو بخار ہو رہا ہو سردی کی وجہ سے اور ختم نہ ہو رہا ہو، سرکہ تو ویسے ہر گھر میں ہی ہوتا ہے۔ اگر چھوٹے بچے کو بخار ہو جائے تو آپ اس سے سرکے سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ دوستو سرکے کو استعمال کیسے کرنا ہے یہ اب ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ 1/2 گلاس سرکہ اور 2 گلاس ٹھنڈا پانی لے کر مکس کریں۔ 2 چھوٹے تولیے یا جاز کپڑا لے کر اس میں بھگو دیں۔ تھوڑی دیر بعد کپڑے نکال کر نچوڑ لیں اور ایک کپڑا پیشانی پر اور ایک کپڑا پیٹ پر رکھ دیں۔ 10 منٹ کے بعد کپڑے تبدیل کر دیں۔ اس عمل کو تھوڑی دیر بعد دہرانے سے بخار آپ کے بچے کا کم ہو جائے گا انشاءاللہ۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں آپ کو اپنے بچوں کو صحت مند اور تر و تازہ رکھنے کے لیے چند چھوٹی موٹی ٹپس جو آپ کے گھر کے کچن میں ہی موجود اشیاء سے لے کر بتائی گئی ہیں، اگر آپ استعمال کریں تو آپ کا بچہ ہمیشہ ہر قسم کی بیماریوں سے محفوظ رہ سکتا ہے۔ دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ جزاک اللہ۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب کر کے کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔